दोस्तों, दिल्ली स्थित पुराना किला की ये झील कितनी शानदार लगती है। देखिए आप, पूरा ऐसा लगता है जैसे इससे ज़्यादा खूबसूरत कोई जगह ही ना हो। और यहाँ मैं आपको दिखाता हूँ बतखों का एक परिवार जो पूरी तरह से यहाँ पे नहा धो के किनारे पे बैठा है और अपने आप को सजा संवार के, देखिए कितने प्यार से पंखों को संवार रहे सारे। कितने सुंदर लग रहे हैं, बिल्कुल आराम करते हुए, जैसे किसान खेत में काम करने के बाद पेड़ के नीचे बैठ जाता है ना, वैसे ही ये बैठे हैं। पूरा सुखा रहे पंखों को, अपने अपने पंखों को कितने प्यार से सहला रहे हैं। सभी शांति से बैठे हैं। नहाने धोने के बाद कितना मोहक सा लग रहा है। बहुत सुंदर दृश्य।